हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल ड्रॉ योर थॉट्स। मेरा चैनल का एक नया वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए आज बिल्ली बनाना सीखते हैं, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, आसानी से बिल्ली बनके तैयार हो जाएगा। मैंने ड्रॉ कर लिया 6+1। आगे आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। वीडियो को एंड तक देखते रहिए। हमने बिल्ली का पैर बना लिया। ये मैं डॉट्स बना रही हूँ, इसमें मार्कर से हम बाद में इसको फिल कर देंगे। अब इसके बाद हम बिल्ली का फेस बनाएंगे। अब स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइए। ये बिल्कुल आसान है। ये बिल्ली का मूंछ, इसके बाद हम बिल्ली के 2 कान बनाएंगे। देखिए बिल्ली के कान बन के रेडी है। अब हम लास्ट स्टेप में जाते हैं, बिल्ली का पूंछ।